सत साहिब सतगुरुदेव की जय। बंदी छोड़ कबीर साहिब जी की जय। बंदी छोड़ गरीबदास जी महाराज जी की जय। स्वामी राम देवानंद जी गुरु महाराज जी की जय हो। सर्व संतों की जय, सर्व भक्तों की जय, धर्मी पुरुषों की जय। श्री काशी धाम की जय, श्री सुधानी धाम की जय, श्री क्रोथा धाम की जय, श्री बरवाड़ा धाम की जय। सत साहिब बच्चों, परम पिता परमात्मा कबीर जी की असीम रजा से आपको आज अपने घर का पता चला। हम कौन हैं, कहाँ से आए और ये जन्म मृत्यु का कहर हमारे ऊपर कैसे लदा। बच्चों, इस बात को याद रखो, ये कसाई का लोक है और हम उसके बकरे हैं, उसका आहार है, उसका रोजगार है। और ये अपने पैर पे कुहाड़ा ही हमने मारा, उस मालिक को छोड़कर अपने सुखदायी दाता को इस पाप आत्मा के साथ चले। बच्चों, घनी सावधान होने की आवश्यकता पड़ेगी आपको। यह सारा काम हमारे को मूर्ख बनाकर कति झूठा लालच दिखा के करवाया जा रहा है। आज कितना सुख महसूस कर रहे हो आप, परिवार है और खूब ठीक सा रोजगार है, कोई कार को ठीक का जुगाड़ भी है, नहीं है तो दो रोटी ठीक मिल रही है, अपना गुजारा करके ठीक टाइम पास कर रहे हैं। कोठी भी ना हो, कार की जरूरत नहीं होने, रोजगार हो, जीवन बना रहे तो भी चलेगा। लेकिन जीवन ही नहीं रहेगा, फिर शेष क्या चलेगा। मुश्किल से माता पिता ने पाल पोस कर सियाने करे, युवा हुए, युवा होते ही रोजगार की टेंशन और सारा जीवन इसी चक्कर में व्यर्थ नष्ट हो जाता है। और फिर शादी हो जाती है, बाल बच्चे होते हैं, कोई मरता है, कोई जीवित रहता है, कोई बीमार है, कोई और तकलीफ है। और जब सारा ठीक ठाक हो जाता है, परिवार भी हो जाता है और उनका रोजगार भी हो जाता है, पोता पोती दोता दोती भी हो जाती है, फिर मृत्यु का समय निकटा गया। थोड़ा बहुत राहत का समय आता है तो चलने का टाइम आ जाता है। बच्चों, ये सांग क्या है, ये क्या व्यवस्था है, ये कैसा जीवन है। एक परंपरा पड़ गई अब कि सबके साथ ऐसा ही होता है और यो तो होएगा। ये तो है मजबूरी के शब्द, जिसको कुछ पता नहीं कि इसका विकल्प भी है, इसका बचाव भी है। अब हमें पता चल गया कि हम इसका बचाव कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? गीता अध्याय 18 श्लोक 62 इसका हमारे ग्रंथों में पहला प्रमाण है, जिसमें गीता बोलने वाला स्वयं कहता है कि हे अर्जुन, तू सर्वभाव से उस परमात्मा की शरण बता, उसकी कृपा से ही तू परम शांति को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा। गीता अध्याय 15 श्लोक 4 में स्पष्ट कर दिया है कि तत्वदर्शी उस परमात्मा तत्व का ज्ञान बताते हैं। उसको किसी तत्वदर्शी संत से पूछो। उसके पश्चात तत्व ज्ञान प्राप्त होने के पश्चात परमेश्वर के उस परम पद की खोज करनी चाहिए, जहां जाने के बाद साधक के लौटकर संसार में नहीं आते। गीता अध्याय 2 श्लोक 12, गीता अध्याय 4 श्लोक 5,
इनमें गीता ज्ञान देने वाला कहता है कि अर्जुन तेरे मेरे बहुत जन्म हो चुके हैं, तू नहीं जानता, मैं जानता हूं। गीता अध्याय 10 श्लोक 2 में कहा कि मेरी उत्पत्ति को, जन्म तो मेरा भी हुआ है, इसको ये देवता नहीं जानते। क्यों नहीं जानते? क्योंकि ये मेरे से उत्पन्न हुए, इनका आदि कारण मैं हूं। दुर्गा देवी यानी अष्टंगी और काल से ब्रह्मा विष्णु महेश की उत्पत्ति हुई। फिर देवी ने अपने शब्द से 3 लड़कियां उत्पन्न की, क्योंकि परमात्मा ने इसको ऐसी शक्ति दे रखी है। इन तीनों का विवाह कर दिया, उससे युग काल का सारा संसार बस गया। तो बच्चों, तो इससे सिद्ध होता है कि गीता ज्ञान देने वाला जो जिसको श्री कृष्ण विष्णु मानते हैं, वैसे तो ये सर्वब्रह्म है, सर्वपुरुष है। गीता 11 श्लोक 32 में स्वयं कहता है कि अर्जुन मैं काल हूं जो तुझे दिखाई दे रहा, अब प्रवर्त हुआ, मैं अब आया, और तू ना लड़ेगा तो भी मारूंगा इनको, इसलिए तू निमित्त बन जा। तो गीता काल ने बोली, श्री कृष्ण जी ने नहीं बोली। श्री कृष्ण जी काल नहीं थे। श्री कृष्ण जी तो सामान्य जीव है, आप और हमारे की तरह। ये अच्छी भक्ति करके इसी कलयुग में, जैसे अब ये भक्ति युग चला है, अब ये काफी समय तक तो बिल्कुल साफ सुथरा रहेगा। अब जो नकली है वो अब साइड पकड़ जाएंगे। अब आप जो चल पड़े इस मार्ग पे, आपकी जो संतान पे संतान संतान पे संतान होती जाएगी, वो तो सीधे मालिक के चरणों में जन्म लेंगे, उनको कोई भ्रम नहीं होगा, अटपट खत्म हो जाएगी। 1000 वर्ष तो कति प्योर चलेगा लाखों वर्ष, उसमें भी पार होंगे, ऐसी बात नहीं। लेकिन उसमें बिगाड़ ज्यादा होता चला जाएगा। तो उनमें जो अच्छी भक्ति करे हुए भी ठीक से मार्गदर्शन ना रहने से, कुसंगत में पड़ जाने से वो यहाँ रह जाते हैं और वो काल के चुंगल में फंस जाते हैं, उनको ब्रह्मलोक में भेज देता है। वहां से फिर इनको ब्रह्मा विष्णु शिव 33 करोड़ देवता 88,000 ऋषियों के रूप में जन्म देता है। अपना युकोल्लू काल का यो था कसाई वाला काम करवाने के लिए। अब जैसे ऋषि हैं, तपस्या करने लगे, सिद्धियां लगी, वो पिछले संस्कार शक्ति साथ थी भक्ति की, वो फूटने लगी। और इनने मान लिया इतना है होता भगवान, यही होता है भक्ति का प्रतिफल। तो भगवान तो दिखा है नहीं, और वो खुद कहता मैं किसी को दर्शन नहीं दूंगा, मेरा अटल सिद्धांत है। गीता 7 श्लोक 24-25 में स्पष्ट कर दिया है कि बुद्धिहीन मानव मुझे कृष्ण मान रहा है, अवतार रूप में प्रकट, मैं कभी किसी के समक्ष नहीं आता, प्रत्यक्ष नहीं होता, अपनी योग माया से छुपा रहता। इति सिद्धम, इसकी प्राप्ति तो हो ही नहीं सकती। इसलिए ऋषियों को भ्रम हो गया और वो इन सिद्धियों से खेलने लगे, खिलौनों से। 33 करोड़ देवता वही बनेंगे जो अब रह जाएंगे कलयुग के लास्ट में। तो बच्चों, ये कहने का भाव ये है, अब हमने उस परमेश्वर की शरण में जाना पड़ेगा जहाँ से हमको परम शांति और सनातन परम धाम, सनातन आदि का सबसे पुरातन और अविनाशी स्थान सतलोक प्राप्त होगा। हम अपनी गलती से यहाँ आकर फंस गए, अपने पैर पे कुआना मारा। ये जीवन आपका, आज सब कुछ है, 1 सेकंड के बाद कोई भरोसा नहीं किसके साथ क्यों। ठीक है, इतना ना होता है, इतने माचे माचे कराए, यहाँ कुछ नहीं होता, देखी जाए फिर कुछ नहीं देखा जाना। देखना तो ईब है, दास कहे इतना ही करो, उतना ही आगे बढ़ो, अपनी मनमर्जी से इधर दाएं बाएं कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब बच्चों, आपको हमारे ग्रंथ की कुछ वाणी सुनाऊंगा। अथ हंस परम हंस की कथा। हंस जो सच्चे सुच्चे भक्तात्मा बेटा बेटी भक्ति कर लगे, वो हंस जीव।
परमहंस परमात्मा सत्पुरुष। इसके विषय में लिखा है, अदली योग जिन्नी वस्तु अचल अनुरागी, जाका ध्यान धरो बड़भागी। बटक बीज सायो विस्तारा, जासे उपजा सकल पसारा। सो हम शब्द हम जग में लाए, सार शब्द हम गुप्त छपाए। पूछो ब्रह्मा विष्णु महेशा, क्यों देवा का ना उपदेशा। आप अपने ब्रह्मा विष्णु महेश से पता कर लो, वो भी कहेंगे कि सो हम शब्द हमारा उपदेश नहीं है, इसका हमें ज्ञान नहीं है। ओम सोहम मांड मंडी है, जाके ऊपर सार शब्द गड़ी है। ओम सोहम, यहाँ पर ओम काल है और सोहम अक्षर पुरुष है परब्रह्म। फिर इसी का ओम ओंकार है, ओंकार से निर्मित काया है। और सोहम, जीव को भी सोहम कहा है। यानी ये कोड वर्ण है और एक एक अक्षर के एक नाम हो जाते, एक एक वस्तु के। उन सब को ठीक से संत गरीबदास जी ने भिन्न भिन्न बताया कि ओम सोहम तक भी कबीर परमात्मा ने आके बता रखा है। इससे ऊपर सार शब्द गढ़ी है। सार शब्द है जो इस जीव को इस गंदे लोक तक छुआ होगा, और जब तक यहाँ रहोगे इतने सुख देगा, काल आपके निकट नहीं आओगा। बताओ कितना भारी कहर, कितना भय। सत्य है, 1 सेकंड में पूरा परिवार नष्ट हो जाता है। देखे हमने, वो अखबार पढ़ते हैं और उससे पहले पता नहीं क्या क्या उम्मीदें लेकर सफर कर रहे थे। वहाँ जाएंगे तो वापस आके ये कर देंगे, ये करेंगे। सभी की होती है और होनी भी चाहिए, और जीवांगे कैसे। लेकिन इस समर्थ की शरण में ना जी भी कैसे पाओगे तुम, जिंदा भी कैसे रह जाओगे। और बातें तो बाद की है, कोठी बनावांगे, नो करांगे, फलान करांगे। तो ये सारा निष्कर्ष बताया जा रहा है। ओम सोहम मांड मंडी है, जाके ऊपर सार शब्द गढ़ी है। बटक बीज है हमरे माही, हम है बटक बीज की छाही। ये संसार ऐसे उत्पन्न होता चला गया जैसे वट वृक्ष के बीज होता छोटा सा, और उससे राई जितना, और उससे कितना बड़ा वट वृक्ष बड़का पेड़ बन गया। और उसने ना रोक कर ना वो कम से कम भी 2-3 किलोमीटर तक फैल गया। अब आगे बताते हैं, जैसे ओम को काया भी बताया है, सोहम जीव बताया है। ये सोहम इस ओम रूपी काया में फंस गया। ये कैसे निकलेगा, इसका तरीका बताते हैं। पहले पूरी जानकारी देते हैं। ओम काया मर मर जाए, सोहम फिर गोते खाए। ओम यानी काया नष्ट होती है, इसमें विराजमान जीव फिर गोते खाता है, जन्म मृत्यु आता है। ओम मारे सोहम लख 84 फिर। ओम सोहम की सब बाजी, सोहम पंडित सोहम काज। सोहम धर्मराय सत कहिए, सोहम चित्रगुप्त सो लइए। ये सोहम माने जीव है। सोहम आगे ओम लेखा, ओ सोहम गुप्त प्रगट सब देखा। धर्म सोहम तप की न भारी, पुरुष पृथ्वी दीनी सारी। धर्म जो धर्मराय काल इस जीव ने तप किया, तो परमात्मा ने इसके तप के बदले में 21 ब्रह्मांड दे दिए। सोहम राज अदल है भाई, ओम उत्पत्ति पर ले जाए। ओम सोहम की है काया, सोहम जीव ओम है माया। अब यहाँ क्लियर कर दिया। ओम भीष्ट
दो जग सब साजे जा में सो हम जाए विराजे। इस काल ने जीव के लिए धोखा कर रखा है। ओम भीष्ट दो जग सब साजे। भीष्ट स्वर्ग, दो जग नरक, और इनमें यो जीव गलत साधना करके अपना कष्ट उठाता रहता है। स्वर्ग में थोड़े दिन सुख, नरक में ज्यादा। ओम बिन से सोहम गिरे ताते ओम में को पड़े। ओम काया खत्म हो, सोहम फिर 84 लाख योनियों में पड़े। इसलिए कौन इस काया में फंसे, तत्व ज्ञान होने के बाद यहाँ से निकलने का भरसक प्रयत्न करे। सोहम जीव, सोहम सुर नर पंडित ज्ञानी, सबगत ओम की बैरानी। ओम आद मूल है भाई, सोहम वास मद ठहराई। बिन से फूल वासना जीवे, ऐसे ज्ञान भी अंगम पीवे। अलल पंख जो करे विचारा, उल्ट गए मिले परिवारा। अलल पक्षी के बच्चे की तरह विचार करे। अलल पक्षी के माता पिता आसमान में रहते थे, अब तो खत्म हुए वो पक्षी। जैसे डायनासोर समाप्त हो गए। एक पशु होता था बहुत लंबा चौड़ा, बहुत उसके अवशेष भी मिले हैं। ऐसे एक बहुत तगड़ा पक्षी होता था, उसका अलल पक्षी कहते थे। और वो आकाश में रहते थे बस। उनकी इतनी लंबी लंबी पर थी कि उन परों को फैला देते थे, वहीं सटे हो जाते, वहीं पर रुके रहते थे। आसमान से वहीं से बच्चे पैदा कर देते, अंडे छोड़ देते। अंडा नीचे आके गिरते ही फूट जाता। केले के वृक्षों पर विशेषकर पहले पूरे वन होते थे, केलों के, बांस के, बबूल के, आम के। तो केले विशेषकर वो वहां अंडे देते थे जहाँ केले के बाग होते, वन होते, पूरे सैकड़ों किलोमीटर में होते थे। तो ऊपर से अंडा गिरता, केले के पत्तों पर जोर से गिरता गिरता नीचे तक आता था। उसकी गति कम हो जाती, स्पीड कम हो जाती, और पृथ्वी पर इतनी स्पीड से गिरता, मरता नहीं पक्षी, वो अंडा फूट जाता, वो बाहर आ जाता। और उसी समय वो थोड़ा बहुत टहलने फिरने लग जाता। जैसे पशु गाय भैंस आपने कभी वो जाती है देखी हो, बच्चा 10 मिनट बाद पीछे उनका बच्चा खड़ा हो जाता है और चलने की चेष्टा करता है। ऐसे ही होता है। तो वो अलल पक्षी का बच्चा चीकला अपने माँ बाप को बोलता नहीं कि मैं ऊपर से आया हूँ और मेरे माता पिता वहां, मैं किसी कारण से नीचे गिर गया, ऐसे मैं ऊपर ही जाऊंगा, टाइम कितना लग जाए। उसको भूल नहीं पड़ती उसकी, वहां रहता है, पक्षियों में उड़ता फिरता है, प्यार से रहता है, उनके साथ खूब प्यार से खेलता है, खाता है, पीता है। जब वो उड़ने योग्य हो जाता है, फुर्र दे के उड़ जाता है। और कहते हैं उस समय वो 4-5 हाथियों को भी साथ लपेट कर उड़ जाकर अपने पंजों में, लंबे लंबे पंजों के, 1-1 फुट 2-2 फुट के मुड़े हुए बाज की तरह हाथियों की खाल में फंसा के एकदम, हाथियों के झुंड रहते हैं, और उनका भोजन लेके जाता था ऊपर। तो बच्चों यहाँ कहते हैं अलल पंख जो करे विचारा, उल्ट जाए मिला परिवार। आपका परिवार सतलोक में है, आपका असली पिता सतलोक में है, सतपुरुष कबीर साहब। वही हमारा माँ है, वही हमारे बाप है। अलल पंख जो करे विचारा, उठ जाए मिला परिवार। सार शब्द से सोहम क्रिया, यानी सतपुरुष से यो जीव नीचे गिर गया, 7,84,00,000 क्रिया। इसलिए 84 लाख योनियों में धक्के खा रहा है। एक सोहम ओम दर पूजा, सार शब्द का भेद न सूझा। सोहम चतुर्भुजी एक करता, सोहम ओम चोले घरता।
ये जो चतुर्भुजी भगवान, चार भुजा के जो भगवान है, ये भी जीव है जिनको तुम कर्ता मानते हो। ओम नाना रूप विचारी सोहम, ओम की है तारी सोहम, अक्षर खंड है भाई, नी अक्षर का वेद निभाई। ये सोहम जो शब्द है ये भी अधूरा है, जब तक नी अक्षर यानी सार नाम नहीं मिलेगा, सार शब्द नहीं मिलेगा। सोहम माथे ध्रुव पर लाता, ओम सोहम बाजू बाता, सोहम गोरख सोहम दत्त, ओम सोहम मद है सत, सोहम सुखदेव को गुरु की न, सार शब्द सत अभो नीचे न। सुखदेव ने गुरु किया राजा जनक, सार शब्द उसको अभी तक प्राप्त नहीं है। पी व्रत को सोहम सत जाना, ओम माही रहे विमाना। प्रियव्रत राजा थे, उसने भी अपने जीवन को ही उत्तम मान लिया और खूब तप किया, तप करके राज पा लिया। मौत करी, बकवाद करी, खाली दरबार में ले गए पकड़ के उसके। जब उसकी मृत्यु हुई उसको ले गए घसीट के और बोले इसका काला मुंह करो। धर्मराज बोला, प्रियव्रत बोला जी मेरा काला मुंह क्यों करोगे, कि भक्ति के लिए भेजा था, भक्ति करी नहीं, इतने वर्ष तप किया, इतने वर्ष राज किया, भक्ति का तो एकदम भी लेख न लगा, तो तेने अपने इसी जीवन को सत्य मान लिया, राजा ही भगवान बन बैठा। पीव्रत को सोहम सत जाना, ओम माही रहे विमाना। यानी काया के अंदर ही फिर 84 लाख योनियों में जाना पड़ा। प्रियव्रत ने 11 अरब वर्ष तप किया था। 11 अरब किया तप हंसा, जिन्हें नहीं शब्द परम हंसा। कि प्रियव्रत ने 11 अरब वर्ष तप किया और 11 अरब वर्ष तक ही राज किया, लेकिन जिन्हें नहीं शब्द परम हंसा, वो अविनाशी परमात्मा प्राप्त करने वाला शब्द यानी नाम उसको प्राप्त नहीं हुआ। वो अविनाशी परमात्मा प्राप्त कराने वाला वो ज्ञान, वो नाम उसको प्राप्त नहीं हुआ। रामानंद ओम की आशा, तात खंडी सोहम स्वासा। स्वामी रामानंद जी जो परमात्मा जी के गुरु हुए हैं, जो परमात्मा ने उनको ज्ञान दिया, उससे पहले के ओम नाम पर डटे हुए थे। कहते रामानंद ओम की आशा, तात खंडी सोहम स्वासा। सतनाम में जो जाप किया जाता 2 अक्षर का, एक ओम है और दूसरा आपको पता जिसने सतनाम प्राप्त है। रामानंद जी केवल ओम नाम का जाप करते थे और उसका दूसरा नाम सांस खाली जाता था, अधूरी भक्ति थी वो। सपत अंग दरवाई देही, जब जा पाए शब्द से नहीं। कहते 7 सपत अंग बहुत बार जन्म मरण में आए, उसके बाद परमात्मा कबीर जी उनको लगे। नामा छिपा ओम तारी, पीछे सोम फिर विचारी। सार शब्द पावे जब लोई, आवागमन मोर नहीं होई। संत नामदेव जी भी ओम तक सीमित थे। ओम का जाप करते करते पता नहीं कितने चमत्कार दिखा दिए थे। वो पिछले संस्कार भक्ति थी। ओम तो दुनिया जाप करा दी और किसी दिन आप देवल करते, मंदिर करते। आपको बता दिया ये मूल ज्ञान है। ये पिछले कलयुग से बिछड़े हुए थे, रह गए थे। और कबीर साहब का जो अपना गुण है, अपना धर्म है कि जो जन मेरी शरण है ताका हूँ दास, गेल गेल लग गया करो भक्ति करती आदास। वो ही साथ थे हमारे। और वो ये भी चाहते हैं ये लगे रहे भक्ति को, ऐसी करते रहे, इनका दिल ना टूटे, कदे कति नास्तिक हो जाए। इसलिए उनके पिछले तप से, भजन से वो ही जाकर उनको सहारा देते ताकि इनकी आस्था बनी रहे। और फिर धीरे धीरे उनको ऐसे आप जैसे आपको लाकर छोड़ दिया जाता है। आप तो कभी आ चुके ठिकाने, ये सारे प्रोसेस से आप गुजरे हो। बड़ी सिद्धियाँ भी दिखाई हैं, राबिया की तरह मंदिर, मक्का भी उठ आ गया हुआ, और भी बहुत से चमत्कार तुमने दिखा दिए।
सिद्धि शक्ति साथी पर भक्ति की आस्था बनी रही। इसलिए आज आपको मालिक का राह ठीक मिल गया। इसको हल्के बना लियो तुम। देख मालिक ने कैसी रजा कर रखी। 7.5 अरब में से तुम थोड़े से बैठे हो, मालिक इस ज्ञान को सुन रहे हो, आपकी आत्मा कैच कर रही है। यह सारी जाएंगी। सचमुच बात यह है, यो मन ऊपर इसका है ही, यू थोड़ी देर में चिंत करेगा, करे जाएगा, यू भी कर लेगा, पर यू ज्ञान आपके अंदर ऐसा स्ट्रोंग हो जाएगा, एक दिन इसने एक उठा के धरतेगा इस मन में कि बस बहुत होगी। और सुनोगे नहीं तो फिर आपके समझ में कैसे आवेगी। ये काम तय नहीं धीरे धराई रह जाएंगे, 1 सेकंड में पता नहीं के भी जड़ी गिर जाएगी। या इस समझ में ना होगी तो ना भक्ति नहीं कर सकते, ना सत्संग सुन सकते। और ये केवल सत्संग दास ही सुना सकता, और तो राम कृष्ण की तो बड़ी बड़ी महिमा सुना देंगे, गाने गा देंगे, ताड़ी पिटवा देंगे, काल का बीज बोकर और टूना गहरा करके भेज दे घर में जाओ। बच्चों, आपके ऊपर जोर ज्यादा तक रखिए, ये आज से नहीं है, जो बहुत पीछे से आपके साथ लगे हुए थे, अब तो लाकर छोड़ दिया इस स्थान पे। और अब देखो, काल ने अपना काम कर दिया और अब दयाल ने अपना काम कर दिया। या बीच में आपका भूल सी पड़ा हो, ये बाप कति दर्द हो जाओगे। ब्रह्मा विष्णु महेश आका आपको कहे मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, आप हाथ जोड़ लोगे जी धन्यवाद आपका, अमता जी से इसे ठीक, यह भी आपके मन में भावना अवश्य लग जाएगी। और ये इस ज्ञान से आएगी, वैसे कैसे आएगी? वो तो हम 1000 रुपये दिखी जाओ, उस पर जीभ काट ले, चोरी कर लिया, बड़े पाजा ठाकर भाज लिया, वो तुम्हारी नीयत खराब हो ही रही है। अब कहते इंद्रदा राज का ठोकर मारा कागदा विष्ट, जो ज्ञान से पता चलेगा वैसे कैसे होगा। अंग्रीब नामा छिपा ओम तारी पीछे सो हम वेद विचारी। ओ नामदेव संत जी भी ओम को इशारा कुछ मान रही थी, परमात्मा मिले, उनको दूसरा मंत्र दिया। कहते फिर उसने विचार किया, सार शब्द पाया जब लोई, आवागमन बोर नहीं हो। सो हम सुल्तानी परवाना, सो हम बाजी का दरवाना, सो हम सूजा सैनग बनते, सो हम पिपा धना लखनते, सो हम जाप जका रे दासा, सो हम ओम पर सब्र निवासा। इस ओम और सोहम से ऊपर है वो असली वस्तु। जब सार शब्द धुन लागी, आवागमन मिटी अनुरागी। सार नाम फिर सार शब्द धुन लागी, आवागमन मिटी अनुरागी। एक बात ध्यान रखना, चाहे सारे नाम ले लिए और मर्यादा रखी नहीं, कुछ भी पल्ला नहीं आपके। लक्ष्मण रेखा मान कर चलना पड़ेगा बच्चों। इस गंदे लोग से निकलने के लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा। अगर ऐसे बकवादे करते रहे फिर भी भगवान मिल जाए तो फिर अपने दुर्ग के चीतने कुछ प्रयत्न करने की, ऐसा ज्ञान समझाने की, ऐसा दर्द करने की। सोहम भर्तरी गोपी चंदा, सोहम ऊपर अजब आनंद, आनंदी सोला क्या नेहा, बोर में हंसा कर है देहा। सोहम ऊपर अजब आनंदा। अब ओम 21 ब्रह्मांड समझो, सोहम इस अक्षर पुरुष के साथ सग ब्रह्मांड, सोहम ऊपर अजब आनंदा, आनंदी सो लग गया नेहा। उस अक्षर पुरुष के लोक से आगे सतलोक, वो अजब आनंद है वहां पर, उससे हमारा लो लगी, उसकी चाह बढ़ गई। यानी अब हम सार शब्द से जुड़ गए। आनंदी सो लाग्या नेहा, भोर ने हंसा धर है देहा। जिसका अलल पक्षी की तरह ध्यान हो गया कि मेरा घर ऊपर है, यहाँ नहीं है, निवास है ही नहीं मेरा। कति दिल आत्मा मानने की जो बात पड़ेगी, कहन सुनता नहीं है। अदा में लगन का से प्यारे होते अग पापन सरवारे,
सदना जात कसाई खुनी, सतगुर तार पलट्या पूनी। क्या बताते हैं, अजामेल एक शराबी को अभी आदमी था, इसलिए संस्कारी थे, उनको ज्यादा फंसाता है का। एक वैश्या बन गई, पिछली भगतनी थी गजब की, इन दोनों का मेल हो गया, गांव से निकाल दिया, जंगल में रहने लगी, वहां मिल गया दातादार। कहते अजामेल गणका से तारे, होते अग पापो सर भारे। उनके सिर पर कितने पाप थे, परमात्मा ने उनको ज्ञान समझा, उत्पत्ति दृढ़ होकर लगे, उनके पाप फूक दिए। सदना जात कसाई खुली, और सतगुरतार पलट्या पूनी। परमात्मा ने उसके भी कर्म छुड़वा दिए, सदना कसाई थे। देख काल में किसे फंसा रखे, वाई रोजी रोटी कैसे छोड़ू, गुजारा कैसे चलेगा, बच्चे भूखे मर जाएंगे। ये बच्चे मर गए तो कम में 2 रोटी का धंधा और भी किया जा सकता है। दुर्वासा सो हम संग्राते, तात इंद्रपुरी सिर जाते, अनंत लोक सो हम का ताना, धर्म राय एक हाकिम आना। अब बच्चों, ये कसाई का लोक है, कसाई का लोक है। जैसे कसाई बकरे पालता है और उनके लिए इतनी सुविधा देता है, क्योंकि उसको उसमें मांस तैयार कराना है, खाना पिलाना, उनको राहत देंगे तभी तो होगा। और फिर वो बच्चे पैदा करें, और उन बच्चा में इतना मोह होता जितना आपका और हमारा अपने बच्चों में आज है। ये जीव के बस का नहीं, कहने की बात है, ये मोह नहीं छोड़ सकते हम, लेकिन एक तरीका बता दिया, इनको अपने मालिक की तरह मिला लिया हमने। मोह रहेगा, जब संसार छोड़ कर जाओगे, ये ज्ञान याद रहेगा, मरते आना दुख ना होगा कि हम पहले जन्म में तो ये बच्चे हमारा आए, ये परिवार हो गया, ये तो नकली कभी भी मर गया। अब हम मरेंगे, शरीर छोड़ देंगे, जब तक आगे कोई राह होगा, सतलोक चले जाओगे, वहाँ हमारा एक बार जन्म होगा, फिर हमारी शादी होगी, और फिर ये बच्चे अपना टाइम भक्ति पूरा करके यहाँ का समय, इनका भी ये वीजा इसका समय है, ये खत्म होते चलो तो ये वही आ जाएंगे। दुख सा ना होगा कि यहाँ होंगे, गारंटी बात है। भगवान बतावा, सतगरीब दास जी बतावा, दास आपको कभी दाना दाना गिनवावा तो मन मान लेगा, आत्मा मान जाएगी, सचमुच है वो। तो आपका तो जीना भी सुहेला और मौत भी आसान, ऐसा गजब होगा, अजब होगा आपके लिए। पर देखो 7.5 अरब में से ये 60-70 हजार भगत आए, कर्म ही ने जो आज भी का लाभ उठा रहे, नाम भी ले रहे, कितने आस पास चले जा, सारा दिन में एक बार तो जरूर सुन लो, कितने की तरह रो पीट के काट के सब ऐसा क्यों जुमा कर्म छोड़ दिए तुमने, उस मालिक पर रहम करो जो सुधार दिए भटक रहा, ये कुछ ना रहेगा जिसके कारण तुम भगवान से दूर हो जाओगे। यहाँ कुछ नहीं मिलने, जैसे कसाई बकरे पालता है, बच्चे पैदा करते हैं वो बकरे, और कितना प्यार देते हैं, चाटते हैं, लाड करते हैं, उनकी रक्षा करते हैं। दूसरा बकरा कोई बकरी उनके बच्चों को आकर तंग करती है तो मरण मिटने तैयार हो जाते हैं, उनसे लड़ाई कर लेते। अब ये समझो काल में 3 पाड़ी छोड़ रखे, एक तो लावा पाड़ी में छोड़ दे, एक उन पाड़ा पोसे, एक उनमें तो निकाल कर कसाई के उस हत्थे में छोड़ दे, जाकर वो काट के खा ली, बेच दे, अपना रोजगार कर ली। और वो कसाई जो बकरों के बीच में आता है, वो तो देखता है उनको छू कर कितना मांस कौन से होगा, और संकेत कर दिया इन लेंगे काट गए। और वो बकरे ने सोचा ये हमारा मालिक है, बड़ा दयालु, हमारे लिए कितनी सुविधा दे रखी है, खाने का, पीने का पानी, ऊपर छात डाल रखी, छप्पर, शेड, और गर्मी सर्दी से हमारा ध्यान रखता है। वो उस हाथ चाटते हैं उसका, कई तो उसको छाती से लगाना चाहते, ऊपर पैर उठा कर उसके पंजे पे सीना लगाना चाहते, उस कसाई को अपना मार। तो यही दशा हमारी हो रही है, रामकृष्ण हर काल के भेजे हमें,
ये 5-4 रन मार दे, हम पाछे पाछे हो जा, वाह भाई वाह, भगवान पड़ा है। वो तो अच्छी बात है, दुष्टों को मार दिया, धन्य है उनका, लेकिन मोक्ष तक होनी कोई से का बातें यहाँ बिगड़ रही थी सारी। अब समझ लो बच्चों, गीता अध्याय 7 श्लोक 12 से 15 में कहा है कि ये 3 गुणों के द्वारा जो कुछ भी होगा, बदगुंदर माँ से उत्पत्ति, विष्णु से इनका पालन पोषण, सती थी, जैसे एक दूसरे को मुंह मत जकट रखे, ये है उस असली काम। और पालन पोषण का माल्य करता है, और शंकर जी मारता है। और हम भी जानते थे, एक मुनावे, एक पैदा करे, एक पाले, एक मार दे, यूं के साथ हुआ भाई। पर बुद्धि कितना काम करे, कोई ज्ञान तो ना था, रास्ता तो बच्चों धन है आपके माता पिता, ये समय सुनने का भी आपको मिलने लग रहा है। अब तक पिछला जो ज्ञान आपको सुनाया था वो तो आपको प्रमाणित कर दिया, दिस इज गॉड, इट इज प्रूफ। अब आपको समझ में आ गई, एक के दानों मिनट मिनट में, सेकंड सेकंड में आप तुरंत समझते जाओगे। अब आओगा सत्संग करने में क्या, शुरुआत इसी से हुई थी दास की। शुरू में ऐसे बताया करता था, कोई प्रमाण नहीं देता था ही नहीं मेरे पास। ये 2001 के बाद प्रमाण शुरू हुए, फिर ढूंढा खा दिया जाता सब के मैं तो प्रमाणित हो गया, सारे दत्त मालिक की महिमा गुणगाते पागे, सारे समर्थक पागे उस दाता की खबर वाणी के, जो पहले सुनाया था, जो आज आपको सुना रहा हूँ, और आप आसानी से सुन रहे हो। बच्चों मैं तो हैरान हूँ कि तुम कौन से जन्म में से अच्छे कर्म करके आए हो, जो आज आपका कति सिद्धि समझ पाए। और आपके घरों में आपके बच्चे जो आ रहे हैं, उनकी तो गल्ला छटते, उनको तो कोई टेंशन ना आई, ना कोई शंका होगी, सीधे राम मालिक से जुड़ गए, और थोड़ी बहुत भक्ति करते रहेंगे तो भी सुख लग जाएंगे, चारों तरफ से शिक्षा हो। आप कबीर साहब कहते इस काल में ऐसा जरूर कर रखा है, एक रावण ये कंस बना दिए, राम कृष्ण नाथ वो मार दिए, हमने जय जयकार होगी, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, जनता इनके साथ लाई, हीरो मान लिए। तो यहाँ बात बिगड़ गई थी बच्चों, ये कसाई का लोक है। जब वो कसाई बकरों के बीच में आता है, कितना लाड करते हैं, वो मूर्ख, उनको अकल नहीं कि नहीं। आज हम इसी स्थिति में थे, वो पता चला, तो फिर वो निकालता है ना तीसरे नंबर का, उनके कान पकड़ पकड़ मोटे मोटे और फटे फटे 4 व्हीलर में घेरे, तो दूसरे भागते हैं, लोग भाग जाते हैं, क्या क्या म्या म्या करते करते पता लग जाता है कि इनकी शायद से जो ले गए इनको पकड़ के, वहाँ के बुरा हाल मच जा, करड़ाहट मच जाती है उसमें। बच्चों उस मारी इसमें कोई अंतर नहीं है, चाहे तुम आज मान लो, चाहे और पीछे कति समझ में आ जाए, जब समझ में आ जाए कति मानना पड़ेगा, इस तरह कोई भी यहाँ प्रक्रिया नहीं है। कभी साहब कहते साथी हमारे चले गए, हम भी चालन हार, कोई कागज में बाकी रह रही है, कोई सांस से सही इतना लाग रही देर, कात लगी है बार ना, 1 सेकंड का कोई बताओ नहीं। तो बच्चों आप परमात्मा कबीर जी की शरण में आगे हो, अब काल के साथ आपका अकाउंट नहीं रहा, काल के पास। धर्मराय दरबार में दे कबीर चलाक, मेरे भूले चूके हंस को पकड़ियो मत कजाक। बोले पुरुष कबीर से धर्मराय कर जोड़, तुमरे हंस को पकड़ो निम्न दुहाई लाख करो, कि कति नहीं छोड़ूंगा ताकि। देखो बच्चों ये कोई आपको बनावटी बातें नहीं, संत गरीबदास जी कहते हैं, आंखों देखी कहता हूँ, अनदेखी कहूँ नहीं। मैंने नहीं देखी हुआ नहीं बोलो, जो मैंने देखा वो बता रहा। माया आदि निरंजन भाई, अपने जाए अप खाई। माया दुर्गा और ज्योति निरंजन, ये अपने जाए अप खाई। कहते ब्रह्मा विष्णु को भी खावे, छोड़ दे नहीं इनको भी। माया आदि निरंजन भाई, अपने जाए अप खाई। बच्चों
ब्रह्मा विष्णु महेश्वर चेला, ओम सोहम का है खेला। सोन शिखर में धर्म अन्यायी, जिन शक्ति दायन मैल पठाई। के 21वें ब्रह्मांड के ऊपर ये बैठा है सोन शिखर में, और वहाँ तपस्या है, वहाँ इसका एक निवास अलग से। और इसने वहां से इस शक्ति दुर्गा डायन को नीचे भेज दिया। बच्चों, जब वह परमात्मा कबीर साहब मगर से सशरीर जा रहा था ऊपर अपने लोक को, और परमात्मा का सुंदर शरीर युवा शरीर था, परमात्मा को पता था कि वो दुष्टा आएगी, तो उसी समय वो दुर्गा देवी एक सुंदर अप्सरा हूर बनकर परमात्मा के साथ उसके साथ बकवाद करने लगी। परमात्मा बोले, दूर जा, मैं जानता हूँ तेरे सारे लक्षण। अब वो अपने भगवान की भी दुश्मन होगी। देखो वहाँ गलती करी न, भगवान ने निकाल दिया, तो इसका प्रतिशोध ले रहेगी, नृपति दुखी कराएंगे जो हमारा फंस गए। अब जैसे ये सतलोक आश्रमों में जो गलती करते हैं उन्हें निकाल दिया है ना, और क्या इलाज, निकालने पड़ेंगे। वो ये दुश्मन बन जाते हैं, दुष्प्रचार करने लग जाते, कति कर्म फोड़ने लग जाते। करेंगे उनका बनेगा कि बकवाद करनी है तो ऐसे होते। तो इन्होंने ऐसे जुल्म कर दिया। तो आखिर में कहती है कि एक जीव न नहीं जान तू जिंदा, तेरी तो औकात क्या, एक न भी यहाँ से बाहर नहीं जान दूंगी। तो परमात्मा कहते हैं तेरे जाल में फंसने वाला कबीर नहीं है। कहते हैं फिर आखिर में चली गई लंडी रो पीट के। तो वो तो गरीबदास जी उसको कैसे लताड़ रहा। सुन शिखर में धर्म अन्यायी, अन्यायी धर्म, उसको धर्म भी कहते हैं, धर्मराय भी है, और इसने अपना एक नौकर बैठा रखा है, वो भी कहते हैं मैं धर्मराय हूँ, धर्म का राज करता हूँ। कमाओ धर्मात्मा, कर्म करें ऐसे दुष्ट। शिखर सोन में धर्म अन्यायी, जिन शक्ति दायन मैल पठाई। 21 ब्रह्मांड से नीचे एक ब्रह्मांड में जहाँ भी ये जीव की है उत्पत्ति, वहाँ तो कहते इस दुर्गा दायन को नीचे भेज रखे। लाख ग्रह से नित उठ दूती, माया आदि तकत की ये वहाँ से गिरी है सतलोक से, उस परमात्मा के दरबार की कुत्ती है, गिरी हुई आत्मा है, इसे नीचे भेजना पड़ा। और बच्चों ये बातें अगर आप पहले सुनते मेरा सिर फोड़ देते, और आज आप पे घीसा करता है, अक्सर की बात नहीं होती। ये घर में भोजन बनेगा तो पति पत्नी दोनों खाएंगे, तो इन दोनों को ये लत पड़ेगी, और ये इसका नियमत है, इसके सारी व्यवस्था यह करवा रही है, तो इसलिए मालिक ने इसी को लताड़ा है कि यह भी पाप की भागन बनेगी। 1.25 लाख गहरा से नित उठ दूती, माया आदि तकत की फूटी। 1.25 लाख घड़िए नत भंडे, हंसा उत्पत्ति परले डंडे। के 1.25 लाख रोज मानव शरीर पैदा करते, घड़िए भंडे ये जीव बनाए जाते शरीर, और ये जीव हंसा जन्म मरण के दंड से दंडित कर रखे। ये तीनों चेला बटपारी, सर्जे पुरुषा सर्जी नारी। ये तीनों चेला ब्रह्मा विष्णु महेश, ये बटपारी, ये भी इस दिन के साथ मिलकर ये हमारे ठग, ये भी ठग हो गए, क्योंकि इनको ज्ञान नहीं, जैसा आदेश मिलता है ऐसे करते हैं। और इन्होंने सर्जे पुरुषा सर्जी नारी। खोखापुर में जीव बुलाए, 100 नरक वैकुंठ बनाए। इस खोखापुर में, इस नकली काल के खोखापुर ऊपर पे कुछ अंदर खक नहीं, इसका खोखा खाली, ऊपर बारक का कुछ और अंदर भूस पर रखा। ये ऊपर से शरीर कितना सुंदर बना रखा, अंदर गोबर दस्ता खून राग सारा कुछ लगा, हार्ड हड्डी पर के ऊपर चाम लपेट रखे। ये खोखापुर, वह नूर का शरीर, कोई कष्ट नहीं, कोई दुख नहीं, कोई रोग नहीं, कोई शोक नहीं, कोई मृदवस्था नहीं, कोई मृत्यु नहीं। खोखापुर में जीव बुलाए,
सोपन नरक बैकुंठ उड़ाए, ये सोपन है स्वर्ग में कुछ दिन के लिए, के नरक में डाल दिए। यो अरहट का कुआ लोई, या गड़बंध्या है सब कोई। ये अरहट का कुआ है, नीचे बाल्टी भर काम, ऊपर खाली होगी, नीचे पाप पुन इकट्ठे करे, ऊपर स्वर्ग नरक में खाली हुए, फिर कुत्ते के दे सुअर बड़े, फिर मरे, फिर जन्मे, फिर मरे, फिर जन्मे। ये अरहट जैसा कुआ है। और इसमें कीड़े कुंजर और अवतारा, हर हट डोरी बंधु कोई और। ये अवतार गण आप देखते हो, हम आओ हर मर का चले जाओ, ये भी इस जन्म मरण की डोरी तो बंधे अरहट के कुएं में। अरब अनिल इंद्र हुए भाई, हर हट डोरी बंधे सब आही। शेष महेश और गणेश ताही, हर हट डोर बंधे सब आही। शुक्रादिक ब्रह्मादिक देवा, हर हट डोर बंधे सब खेवा। ये कोटिक करता फिरता देखा, हर हट डोरी कहो सुन लेखा। ये चतुर्भुजी भगवान कहावे, हर हट डोरी बंधे सब आवे। ओए होए, के चतुर्भुजी भगवान कहो जिन्हें, ये भी जन्मंड की डोरी के रेट के कुएं फंसे हुए हैं। यो है खोखा पुरका कुआ, या में पड़ा सो निश्चय मुआ। सुनियो सुरत सुहंगम डोरी, चलिए हंसा पुरुष किशोरी। सोहम पर अदली का डेरा, सत कबीर है साहेब मेरा। ज्ञान का राछ ध्यान की तुरिया, ऐसे सोहम भागा दुरिया। कंड ब्रह्मंड अदली का ताना, जाका नाम कबीर जवाना। धर्मराय मारत है बाटी, कोई पंचा पहुंचे बट घाटी। ये धर्मराज का जो नौकर है न्यायाधीश, ये सब जीवों को रोक के बैठा है। बच्चों, धर्मराय मारत है बाटी, कोई एक हंसा उतरे घाटी। इस बज्रपुर का खोलो ताला, चल देखो हंसा दीप हमारा। जहाँ ओंकार निरंजन नाही, ब्रह्मा विष्णु शिव नहीं जाही। जहाँ करता नहीं जान आन भगवाना, काया माया पिंड न पर। कि वहाँ पर कोई और अन्य करता नहीं, केवल कबीर साहब भगवान। और ये काया या माया वाली काया वहाँ पर नहीं है शरीर। ऐसा अदली दीप हमारा, कोटि बैकुंठ रोम की लारा। कहते ऐसे करोड़ों बैकुंठ है मालिक के रोम रोम पर, जो कभी खत्म नहीं होते। शंख पदम एक पन पर साजे, जा अदली सत कबीर विराजे। जहाँ कोटिक विष्णु खड़े कर जोड़े हैं, कोटिक शंभु माथा मोड़े। जहाँ शंखों ब्रह्मा वेद उचारी, कोटिक नैया रास विचारी। इन जैसी आत्मा तक करोड़ों असंख्य मालिक के दरबार। अजब अदर मधुर धुनि बाजे, जा अवगत अदली कबीर तख्त विराजे। जो असंख्य ब्रह्मांड के सिंहासन पर जहाँ परमात्मा बैठे हैं, वह प्यारी प्यारी वासली धुन वहाँ बाजे। परमहंस पूर्ण परिवारा, अदली अमर किए तत्सार। परमहंस और उसका वो परिवार जो यहाँ से जाएंगे बच्चे, वह पैदा होंगे, वहाँ फिर वो युवा होंगे, युवा के बाद वृद्ध नहीं होते। फिर इनकी शरणाई हुए जो बच्चे हैं अभी बेटा बेटी, ये यहाँ पूरा अपना टाइम करके यहाँ भी मस्त रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी इनको। यो ज्ञान साथ रहेगा इनका, इनकी भावना भी नहीं होगी मेरे माता पिता वहाँ जा चुके हैं, वहीं जाना बस। अलल पंख के चीकले बन जाएंगे ये। गगन मंडल में हमरी शैली, मकर तार की चीनी गैली। परलय शंख सुहंगम सुवा, केते करता हो हुआ। कितने करता अमर हो कमर गे। हम हैं अमर अचल अनुरागी, शब्द मैल में तारी लागी। दास गरीब हुक्म का हेला, हम अवगत सत कबीर का चेला। थोड़ी सी पंक्तियां और है मालिक की वाणी की गजब की।
अथ बगल वाणी का अंक। पीर पैगंबर कुतुब ओलिया, सुर नर मुनि जन ज्ञानी, एता क्यों तुरा ना पाया, ये काल कबंधे पर आई। पीर पैगंबर कुतुब ओलिया, ये सुर नर मुनि जन ज्ञानी, एता क्यों तो वो राह नहीं पा सकलो का, ये जम कबंधे पर आई। धर्म राय की धूमा थामी, जम पर जंग चलाऊं, जोरा को तो जानने दूंगा, बांध अदल कर लाऊं। काल अकाल दोहूं को नो सो, महाकाल सिर मुंडो, मैं तो तकत हजूरी हुक्मे चोर खोज को ढूंढो। मुल्ला माया मग में बैठी, हंसा चुन चुन खाई, जो ज्योत स्वरूपी कहे निरंजन, मैं ही करता भाई। या मुल्ला माया या देवी रास्ते में बैठी है, एक ने नहीं जान देती, मेरे ज्योत स्वरूपी निरंजन कहे मैं करता भाई। एक न करता, दो ना करता, नो ठहराए भाई, 10वां भी धुंधर में मिल जा, सत कबीर दोहे। 67 दीप मुनीश्वर बंदे मुल्ला डोरी, एता में यम का तलवाना, चलिए पुरुष किशोरी। 67 दीप मुनीश्वर, ये सभी काल का डोरी का बंदरे हैं, इनमें सब में काल का तलबाना, एता में यम का तलबाना, सबके ऊपर उसकी तलब, उसका हुक्म चलता है। तुम चलियो पुरुष के सोरी, उस सतलोक के दरबार में चलो। कहते मुल्ला का तो माथा दागू, सत की मोर करूँगा, इस मुल्ला की माया का सर फोड़ दूंगा, मेरे भगत के निकट आ गए थे, और सत की मोर करूँगा, अपने बच्चे जो हमारे से नाम ले लेंगे उनको मोर लगा दूंगा कि निकट में आ जाओगे। पुरुष दीप को हंस ले जाऊं, दरा न रोकने दूंगा, हम तो बंदी छोड़ कहावा, धर्म राय है चुकवे, सतलोक की सिकल सुनावा, वाणी मेरी अखवे। शायर शोक समुद्र पीऊं, मेरे दंड पर बोलूं, कच्छ मचपूरम धोद, धरनी पर तोलूं। यानी सबको नारा नारा दाना दाना कर दिया। 9 लख पट्टन ऊपर खेलों से दर्रे को रोको, 12 कोटि कटक सब काटो, हंस पटाऊं मोखों, हंस को सतलोक भेज दूंगा, इन सब ने ठीक कर दूंगा। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर माया और धर्मराया कहिए, इन 5 मेल पर पंच बनाया, वाणी हमारी गलती। हम जो कह रही न ले लो, संकेत समझ लो मेरा। कहते ब्रह्मा विष्णु महेश्वर माया और युकाल कहिए, इन 5 मेल पर पंच बनाया, वाणी हमारी। हम युगन युगन के योगी युक्ता, युगन युगन रस होगी, आनंदी है दीप हमारा, ना जा संसार होगी। हम है शब्द शब्द हमारी, हमसे वेद और कुछ राय, शब्द अतीत हमारी जात, शकल हमारी गैला, ऐसा खेल विहंगम खेलो, बगली कर का चेला। 16 संख्यों पर हमरा तकिया, सुन मंडल के शैली, गगन हमारी ज्ञान गुजरी, पार ब्रह्म नगरी से गैली। क्या कहते हैं कबीर साहब कि हम उस परम पिता को, हम अपने बच्चों को अपने घर भेज देंगे, और ये 5 के 5 तुम्हारे को गिना दिए, ये आपको रोके बैठे, तुम इनको भगवान मान रहे थे, अब कहते मैं आपके साथ रहूँगा, इन सब ने ऐसा कर दूंगा, निकट में आएंगे। तो बच्चों ऐसे समर्थ न छोड़कर हम कित भटके फना थे। धन्य आपके माता पिता कि आपको फिर से अकल आवेगी, आत्मा दृढ़ता आएगी इस ज्ञान को सुनने से, और आप मोक्ष पाओगे। यहाँ भी नारे सुख गिनवा दूंगा, दुनिया देखा करेगी आपके तरफ, पर होगा वो जो नुकते ऊपर ही जगह रे कोटि कर्म जल जा तुम्हारे। परमात्मा आपको मोक्ष दे, सदा सुखी रखे। सत्साई।